अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खुश होंगे। देखो व्यूअर्स, देखें ये छोटी सी वाकर बच्चों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है और बहुत खूबसूरत है, सिंपल सी चीज़ है। इसकी कीमत वाली नहीं ज़्यादा, सिर्फ 200 रुपीज़ ओनली, 200 रुपीज़ ओनली। ठीक है, या पाकिस्तानी कीमत इसकी 200 रुपये है, आपको मिले 200 रुपीज़। हाँ, छोटे पीछे 200 रुपीज़ ओनली कीमत इसके। इसमें गुड़िया जो है इसे रखो, इसकी गुड़िया भी आप बाहर आ जाती है, इससे बैठकर ये हो जाती है और इसकी गुड़िया से बाहर आ जाती है। इसको बाहर रख के सब बिठा दो गुड़िया को ऐसे, फिर उसके बाद आप इसको बंद कर दें और उसके बाद देखते ज़रा ये देखिए कितनी अच्छी बढ़िया लग रही है, चलने वाली ये माशाल्लाह जी, बहुत अच्छी लग रही है गुड़िया। और ये अच्छी प्लास्टिक से बनी हुई, मजबूत से भी, ये भी बात है, ये नहीं है कि हल्की नरम प्लास्टिक से बनी, अच्छी मजबूत प्लास्टिक से बनी हुई है सब घर में। बच्चों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और ये सब ऐसे इसकी गुड़िया इसमें बंद कर दो, गुड़िया ऐसे यहाँ के अंदर आ जाती है और ये मेड फॉर किड्स, बच्चों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। ये देखिए अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है माशाल्लाह।